अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में लेकर आया हूँ बहुत सारी अच्छी अच्छी रिंगटोन लेकर आया हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि मैं अपने कंटेंट को जानता हूँ। दोस्तों, ये अपने कंटेंट के लिए और रिंगटोन लेकर आया हूँ जो कि आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। दोस्तों, रिंगटोन चला कर देखो, बहुत इन्जॉय करो। ये देखो, दोस्तों मुझे कमेंट में बताना कि ये रिंगटोन अच्छी लगी है आपको। अगर ये रिंगटोन अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें। मिलते हैं किसी